اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. جیسے کہ پہلے تو امید کرتی ہوں آپ سب خوش ہوں گے, خیریت ہوں گے, اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ لوگ ہمیشہ اسی طرح اپنے گھر میں خوش رہیں. جیسے کہ آپ جانتے ہیں ہمارا رمضان اسپیشل ایپیسوڈز آ رہے ہیں, جس میں ہمارے یہاں پہ نئے نئے گیسٹ آتے ہیں اور آپ کو نئی ریسیپیز بتاتے ہیں. تو ہم سب سے پہلے شروع کریں گے ہمارے پروگرام کو امام علی علیہ السلام کی سینگ کے ساتھ, کہ انہوں نے فرمایا ہے کہ اگر جو انسان رات کو بہت زیادہ سوتا ہے, بہت مطلب بہت زیادہ نیند لیتا ہے, وہ اپنے اعمال کا جو ہے وہ کچھ کھو دیتا ہے اپنے اعمال میں. یعنی کہ ان کا مطلب ہے کہ نماز شب یا رات کے جو نائٹ پریئرز ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کم سونا چاہیے اور ہمارے سونے کے کچھ ٹائم میں سے ہمیں اللہ کی عبادت کرنی چاہیے اور نماز شب پر دھیان دینا چاہیے. اور ہم سب جانتے ہیں کہ ماہ رمضان جو ہے وہ سب سے بیسٹ ٹائم ہے, سب سے مطلب لوگ بہت ایزیلی جو ہے وہ نماز شب پڑھ سکتے ہیں. تو اس میں یہ کہا, انہوں نے یہ اسپیشلی کہا ہے کہ نماز شب رات کو ہم پڑھیں, اور یہ ایسی عبادت ہے کہ ہم اسے ڈے ٹائم میں نہیں کر سکتے, ہم اس کو ڈے ٹائم میں نہیں لا سکتے, ہمیں یہ نائٹ پریئرز نائٹ میں ہی ہم نماز شب پڑھ سکتے ہیں. تو امید کرتی ہوں کہ ہم سب مل کر جو ہے اگر ہم نماز شب پڑھ رہے ہیں تو ہم اسے اپنی زندگی میں زیادہ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ پڑھیں. اور اس کے ساتھ ہی میں اپنے آج کے گیسٹ کو ویلکم کروں گی, جو ہمیں بہت اچھی اچھی بہت ہی ڈفرینٹ چیزیں سکھانے والی ہیں. تو میں ویلکم کرتی ہوں شفانہ علی عابد ممدانی کو. السلام علیکم, ویلکم, تھینک یو, ویلکم ٹو کے ایم کے. جی کیسے آپ؟ ٹھیک ہے الحمد للہ. جی شفانہ, آپ مجھے بتائیں کہ آج کے پروگرام میں آپ کو کیسا لگ رہا ہے یہاں پہ؟ اچھا لگ رہا ہے, اوکے. آپ مجھے یہ بتائیں آج آپ ہم کو کون سی ریسیپیز بتائیں گے تاکہ ہمارے ویورز کو پتہ چلے کہ وہ آج کیا کیا سیکھنے والے ہیں. جیسے کہ آپ جانتے ہیں رمضان کا مہینہ ہے. جی بالکل. اینڈ بہت فرائڈ چیزیں کھا کے سب لوگ تھک جاتے ہیں. اوکے, تو انسٹیڈ ہم لوگ کچھ بیکڈ والا کرتے ہیں. اوکے, چلو کباب کریں گے. او چلو کباب, اوکے. اوون بیکڈ کونز, اوکے, اور چاکلیٹ ٹرفل کیک. چاکلیٹ ٹرفل کیک, واو. اس کا مطلب ہے کہ چلو کباب ہمارا ایک اٹس سیلف پورا مین میل ہے, اور یہ ایرانین ڈش ہے, رائٹ؟ ایران میں لوگ بہت سے پسند کرتے ہیں, اور اب اتنی اچھی لگی کہ اب یہ ہم دوسرے جو نون ایرانین ہیں وہ بھی کھانا شروع کر دیا ہے. گڈ. اور یہ آپ نے کچھ کونز وغیرہ کا یہ لے کر آئی ہیں, اور اوکے فائن, یہ بھی آپ ہم کو بتائیں گے آپ نے کس طریقے سے کیا ہے نا. جن کے پاس میٹل کونز ہوتے ہیں دیٹس ویل اینڈ فائن, جن کے پاس نہیں ہوتا اٹس ناٹ نیسیسری کہ وہ پرچیز کریں. اوکے, یو کین میک اٹ یور سیلف ایٹ ہوم. اوکے, کارڈ بورڈ لے کے, کارڈ بورڈ سے ہم چارٹ پیپر کے ساتھ, اوکے, رول اٹ انٹو ا کون, سٹیپل کر کے, اینڈ اوپر یو کین جسٹ پٹ ان فوائل پیپر. اوکے, یہ جو ہے ریڈی میڈ بھی آپ کو ہم لوگ کو میٹل کے ملتے ہیں یہ, جی. لیکن اگر نہیں ہے تو مطلب اگر ہمیں کہیں سے نہیں مل رہے ہیں تو ہم اس کو گھر میں بھی بہت اچھی طریقے سے بہت ہی اچھا اور بہت ہی نو سمپل ہے, لیکن یہ کہ ہم اسے اپنا اس کو یوز کر سکتے ہیں. یہ ہم آپ کو جب اس کا ریسیپی ہوگی تو پھر ہم اور مزید ان کو دکھائیں گے. جی اب آپ شروع کس کون سے آپ فرسٹ کون سی آپ کی ریسیپی ہوگی؟ چلو کباب سے سٹارٹ کریں گے. جی, بیکاز اس کو تھوڑی دیر میرینیٹ کرنا پڑے گا. اوکے, تو اس میں ہمارے کیا کیا انگریڈینٹس ہیں؟ یہ کیما ہے اس میں, اوکے, یہ تقریباً 1 کلو منس میٹ ہے, اور اس میں میں دیکھ رہی ہوں آپ نے کچھ, ہاں, یہ اس کی گریوی کے لیے ہے. وی ہیو بلینڈڈ انین, ٹومیٹو, کیپسیکم, اوکے, وتھ 3 ٹیبل اسپونز وینیگر اینڈ سالٹ. وینیگر اینڈ سالٹ, اوکے. تو اس کو ہم نے سب کو بلینڈ کر لیا ہے, اور اس کی جتنی کوانٹیٹی ہے وہ آپ کو جو ہے وہ ہمارے ریسیپی کارڈ میں آپ کو دکھ جائے گی. اوکے, تو اس میں اور اس میں ہم لوگ یہ اس کا گریوی ہے, اور اوکے اس میں آپ جنجر گارلک پیسٹ ہے, جی, اس
इसमें हम लोग ने पहले से मिंस करके रख दिया है। जी इसमें है धनिया, पुदीना, अनियन, ग्रीन ग्रीन चिलीज चिलीज, जी और आई थिंक दैट्स इट। जी अभी हम लोग ऊपर से जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे, सॉल्ट एंड पेपर ओके और एग, वन एग। 1 egg ओके ओके आपको मैं आपके से स्पून से लेंगे या मैं आपको ग्लव्स भी है जी। तो इसमें इसमें हमने 1 किलो मिन्स लिया हुआ है, लेकिन हमारे शायद रेसिपी कार्ड रेसिपी कार्ड में जो है वो हाफ हाफ अ किलो का लिखा हुआ है, तो हम डबल कर सकते हैं उसके उसमें ना जी। इसमें जो है वो तकरीबन 1 bunch कोरिएंडर लीव्स हैं, 1 bunch मिंट लीव्स है, और 2 इसमें ऑनियंस डाले हुए हैं, और थ्री टू टू थ्री जो है वो ग्रीन अनियन चिलीज अनियन हैं, ग्रीन चिलीज अपने हिसाब से ऐड करेंगे। जितना जिसको लेना हो ना जी जी बिल्कुल। तो ये 1 किलो मिंट्स में जी हम लोग ये पूरा डाल देते हैं इसमें। आपको ब्लैक पेपर भी इधर है ना, जिंजर गार्लिक पेस्ट दोनों जिंजर गार्लिक 1 टेबलस्पून दोनों को मिला के है को मिला के। जी। इसी में डाल देते हैं। इसको बीट कर देती हूँ। ये एग्स जो है वो बाइंडिंग के लिए बहुत अच्छा रहता है ना आपके, इसमें टूटने का थोड़ा ज्यादा नहीं होता। इसमें हम लोग 1/2 teaspoon, अभी डबल है तो वी पुट 1 teaspoon ब्लैक पेपर, सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट, कुछ लोग ज्यादा पसंद करते जी हैं कुछ लोग कम पसंद करते हैं। जी आपको 1 egg। जिनके पास प्रोसेसर हो वो 1 सब कुछ एक साथ डाल के प्रोसेस कर दें, या वो कीमे का मशीन होता है उसमें भी हम डाल उसमें सकते हैं वन से एवरीथिंग ऑल टुगेदर। से और अगर आपको लगे कि कीमा थोड़ा ड्राई है यू कैन ईदर पुट अ बिट ऑफ ऑयल या घी। घी डालते हैं तो इस वक्त हम डालेंगे कि आपको क्या हम लगता लोग ऑयल डाल देते हैं, ऑयल डाल देते हैं ओनली अबाउट टेबल स्पून। ओके मेरा ऑयल 1 टेबल स्पून ऑयल। इसको अच्छी तरह से मिक्स जी। इसके लिए हमें ओवन हम अभी से स्टार्ट करते हैं, प्रीहीट कर करके कितनी डिग्री पर हम रखेंगे इसको? 180 डिग्री और मोर देन 180 ओवन ओवन पे। मिक्स हो गया जी, बहुत ही लाइट है। ओके ये जो है वो 1 piece हम जो है वो मक्का को रेड जी। तो इस वक्त जो है वो चिल्लो कबाब के जो मिंस में मैरिनेट हमने किया है इसमें है 1 bunch कोरिएंडर, 1 bunch ग्रीन ओके ग्रीन चिलीज है, और हाँ ग्रीन चिलीज जो है 3 to 4 अकॉर्डिंग टू टेस्ट जितना आपको चाहिए। सॉल्ट भी इसमें हमने तकरीबन 1 teaspoon जितना रखा हुआ है अकॉर्डिंग टू टेस्ट या, और ब्लैक पेपर है, और इसमें चॉप्ड
ऑनियन है और मिंट रखा हुआ है, ये सब चीज़ें। अभी इसको दम पे करेंगे एंड वन एग। हाँ, और वन एग रखा हुआ है और जिंजर गार्लिक पेस्ट भी हमने डाला हुआ है इसके अंदर। राइट, और इफ यू प्री मैरिनेट रात को मैरिनेट करके रखेंगे और उसके अहेड तो इट टेस्ट मच बेटर। ओके, अभी टाइम नहीं है तो वी हैव टू। ठीक है, तो अभी क्योंकि हमें आपको शो में दिखाना था ये, इस वजह से इन्होंने कहा कि मैं इसे अभी ही आपके सामने ही हम सब कोशिश कर रहे हैं कि करें। लेकिन इसकी ग्रेवी में जो है वो हमने इसको पहले से ही मिक्स कर लिया था ताकि हम शॉर्ट टाइम में आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें बता सकें। और इसकी ग्रेवी मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ, इन्होंने जो है वो टोमेटोज़ लिए हैं, 3 टोमेटोज़ हैं और इसके अंदर विनेगर डाला है 3 टेबलस्पून। और इसमें हमने क्या क्या डाला था इसके ग्रेवी में, ये ग्रेवी लिखी हुई हमारे पास जी। ओके, कैप्सिकम रखा था और 3 टोमेटोज़ हैं, 1 चॉप्ड ऑनियन है, हाफ कैप्सिकम रखा हुआ है और 3 टेबलस्पून जो है वो विनेगर है। इन सबको ब्लेंड कर दिया है। ये आपके सामने आप स्मोक भी हम कर रहे हैं इसमें। जिनके पास बारबेक्यू करने की फैसिलिटी हो घर से बारबेक्यू करें, जिनके पास नहीं हो तो ये तो ओवन। ओके, हम लोग ओवन यूज करेंगे जो बारबेक्यू करेंगे, दे डोंट नीड टू स्मोक इट। या बिकॉज वो तो फिर सेम, क्योंकि ये जरा इजीएस्ट वे है चीज़ों को बारबेक्यू करने का। क्या आपने थोड़ी देर रखेंगे जी, तो हम साइड पे कर देते हैं और अब हम चलते हैं हमारी ग्रेवी बनाएंगे। ओके, ये पैन में ओके फाइन, आपको ये ऑयल है जी। जिंजर गार्लिक पेस्ट आपको, स्पून भी है यहाँ पर। इसको जो है हम लोग बिल्कुल आप बिल्कुल लाइट लाइट इसको कलर देंगे हम, जिंजर गार्लिक पेस्ट थोड़ा सा बबली हो जाए, इसका कच्चापन। हाँ ओके ओके फाइन, ओके। इसके अलावा जो है वो हमारे पास जो है और भी जो है वो सेइंग्स हैं और इमाम बाकर अलैहिस्सलाम की है और उन्होंने कहा है कि जो 10 चीज़ों से जो है वो ओके आप उसको फिनिश कर दें फिर मैं बताती हूँ, क्योंकि ये मेरे पास 10 चीज़ें हैं तो मुझे एक साथ टाइम लगेगा उसको बताने में। इसको फास्ट करूँ थोड़ा सा। ओके, फिर हम हमेशा टेस्ट कर सकते हैं, अगर हमें लगता है कि सॉल्ट कम है तो हम ऑलवेज ऊपर से ऐड कर सकते हैं। जी, उसको हाँ जी जी बिल्कुल, जैसे हम पिज्ज़ा सॉस बनाते हैं ये। अब देखिए टोमेटोज जो है वो अब थोड़ा सा देखिए अपना कलर चेंज कर रहे हैं, पहले कुछ ऑरेंजिश पे था अब रेडिश पे अपना आ रहा है। और इसमें सब चीज़ें इस तरह की है ना कि वो सारी जो है सबके अलग अलग फ्लेवर है। आप देखिए विनेगर का अपना अलग टेस्ट है, बहुत ज़्यादा स्पाइसी और वो खाते हैं। जी जी बिल्कुल जी, तो अब हम इसको इसको टाइम लगेगा थोड़ी देर, भले अपना स्लो हीट पे पकता हो ना, जब तक हम हमारी सेकंड रेसिपी की तरफ आ जाते हैं।
जी, हमारी सेकंड रेसिपी है ओवन बेक्ड कोन। यू नीड पेपर। इसके लिए हमने डो पहले से बना के रखा है। जी, इसमें आपने क्या क्या चीज़ ऐड की है? इसमें हमने 2.5 कप्स व्हाइट फ्लावर, 2 टीस्पून ईस्ट डाला है, 2 टीस्पून ईस्ट, सॉल्ट डाला है, शुगर डाला है, ओके, और 1 एग डाला है, एंड बाइंड किया है वार्म वाटर एंड मिल्क के साथ। ओके, आपने कितना डाला होगा? तकरीबन 1 कप। ओके, मीन्स इसमें आपने मीन्स हाफ वाटर डाला है और हाफ मिल्क डाला है, उसको थोड़ा सा वार्म करके और फिर इस तरह से जो है वो बेक हो गया, हाँ डो बना दिया। जी, ये डबल साइज हो जाए। ओके जी, हम इसको डिवाइड कर देते हैं, इजी टू वर्क। कि हम जो है वो आपको अच्छी तरह से ना आपको शिफाना बताएंगी कि हम किस तरीके से अच्छा ये कोन्स जो है वो हम कब तक रख सकते हैं, कितने टाइम तक आपको लगता है कि ये हम इसको कितना टाइम पहले बना सकते हैं या हमें उसी वक्त बनाना है? नहीं नहीं, सुबह को बना सकते हैं, यू कैन यूज इट अप एट नाइट। ओके, और इसका फिलिंग यू कैन डू, यू कैन पुट व्हाटएवर फिलिंग यू वांट। इसे मीठा चाहिए तो यू कैन पुट मीठा फिलिंग इन इट। ओके, चिकन यू वांट यू कैन पुट चिकन इन इट। हम लोग जैसे करेंगे, हम लोग चिकन का डाल रहे हैं। जी, और इसमें हम वेजिटेबल भी अच्छी सी जो है मिक्स करके, जिसको पोटैटो चाहिए जी, एग्जैक्टली कुछ भी फिलिंग हम इसमें अच्छी तरह से डाल सकते हैं। मैं हटा दूँ ताकि आपको कैमरा देख सके। ओवन मैंने 180 डिग्री पर रख दिया है, और इसके अलावा आप हमारा ये सॉस भी देख सकते हैं। ये सॉस और थोड़ा पकेगा ना, क्योंकि ये थोड़ा अभी ठीक नहीं हुआ है। जी, तो मैं एक बार फिर रिपीट करती चलूं कि ये जो है वो इसके अंदर 2.5 कप्स जो है वो वाइट फ्लावर है, और 2 टीस्पून इन्होंने ईस्ट डाला हुआ है, अच्छा आपने शुगर डाली है इसके अंदर। हाँ, शुगर है सॉल्ट है 1 एग, और इसको जो है वो हाफ कप जो है वार्म मिल्क और हाफ कप वार्म वाटर, इन दोनों से जो है उसको बाइंड किया हुआ। जी, रख दिया है डबल होने के लिए। जी, इसको हाफ एन आवर के लिए हम छोड़ दें ताकि वो डबल हो जाए। सही, इसको कोई स्पेशल कोई ऐसा शेप देना है या जस्ट राउंड? नहीं नहीं, कोई भी राउंड हो, स्क्वायर हो, क्योंकि हम लोग इसको स्ट्रिप्स में काटेंगे। जी, इसको हम ओके, हमने इसको थिक भी काफी रखा हुआ है। हाँ, ये ब्रेड है ना। जी, इसको हम जो है वो स्ट्रिप्स में ले रहे हैं। ग्रीस करेंगे।
ओके इसको इस तरह से रोल करेंगे राइट इसको पहले ग्रीस करेंगे हम हाँ इसको जो है वो बहुत अच्छी तरह से आपने इसमें दो स्ट्रिप्स यूज करे हैं या डिपेंड्स दूसरी स्ट्रिप्स बड़ी है ना अभी इसमें आपने राइट नाउ थ्री यूज करी ना या अच्छा चिलू कबाब के उसमें जो है वो मिंस में से वो निकलेगा ना वाटर निकलेगा ना अदरवाइज हम लोग वी कैन ओके ये जो है हम ये देखिए बहुत इजीली बन रहा है लेकिन ये कि थोड़ा सा से नीटली हमें बनाना है and the more you knit the dough उतना अच्छा ये इतना अच्छा ओके निकलेगा राइट लगता है 3 to 4 और ये है और ये ओवरलैप होना चाहिए जैसे ये दिख रहा है ना लाइन जी जी कभी सा इसके ऊपर नहीं होना चाहिए ओके ओके जैसे स्पेसिंग होनी चाहिए थोड़ी लाइक दिस ठीक है इसकी फिर हम लोग बहुत सारी वेजिटेबल्स की फिलिंग कर सकते हैं इसमें हम पोटैटोज जो नॉर्मली लोगों को माह रमज़ान में बहुत पसंद होता है चिकन बारबेक्यू करते कभी बच जाता है तो वो चिकन श्रेड करके जी जी वेजिटेबल के साथ इट्स अ गुड वे कि हम वो जो है वो लेफ्ट ओवर्स हमारी जो चिकन होती हैं बारबेक्यू उसको हम लोग इसमें यूज़ कर सकते हैं जी ये लगता है हमारे लिए 4 इनफ है शायद इसे और बड़ा करना है या ठीक है तो हम जब तक इसको ओवन में डालते हैं और इसको ओवन में डालने से पहले थोड़ा सा एग वॉश के साथ ओके और सेसमी सीड्स ओके ऑप्शन है ये भी हम इसमें डाल सकते हैं ना राइट ये एग वॉश डालेंगे तो इट लुक्स अ बिट नाइस जी जी बिल्कुल स्पेक शाइन आ जाता है हमारे बेक चीजों पर ना जी जी और इसके अलावा जो है हमारी इसको इसको 180 डिग्री पर रखा हुआ है और इसमें हम वो डबल ग्रिल रख करना है या ओनली द डाउन बेक बेक के लिए डबल ग्रिल हाँ ओके ये हमारा रेडी है आपने देखा कितनी अच्छी तरीके से कितने इजी तरीके से और कितना अच्छे कोन्स जो है वो अगर आपके पास अगर हमारे वक्त यहाँ पर जो है वो मेटल के अवेलेबल नहीं है तो हम इसे घर में भी बना के और हम इसे रीयूज कर सकते हैं इसको ओवन में हम ओवन में रख देते हैं
ठीक है, फॉर फॉर 10 मिनट्स, 15 मिनट्स, 15-20 मिनट्स, ओके। अब हम अपने चिकन किस में जाएंगे, चिकन हमने ये मैरिनेट किया हुआ है लास्ट से जी। इसमें आपने क्या क्या डाला हुआ है, इसमें चिकन के पीसेस हैं, चिकन बोनलेस चिकन है जी, पीस में काटा हुआ, एंड हमने इसको मैरिनेट किया है जिंजर गार्लिक पेस्ट, चिली पेस्ट जी, और तंदूरी मसाला। ओके फाइन, सिर्फ हम शैलो फ्राई करें, शैलो फ्राई करेंगे, और इसमें जो है आपने चिकन डाला है, तंदूरी मसाला ऐड किया हुआ है, सॉल्ट, सॉल्ट, जिंजर गार्लिक, जिंजर गार्लिक और चिली पेस्ट, चिली पेस्ट, राइट। चिकन को जब पक जाएगा तो विल श्रेड इट। ओके, ये मतलब बड़े बड़े इसमें आप पीसेस लेके, इसका जो है एक और तरीका ऐसा है कि हम इसे इससे कवर कवर कर लें या लेटर ऑन, बिकॉज इसलिए कि इसका जो फ्लेम है आप देख रहे हैं, थोड़ा सा सॉटे करके फिर हम इसे कवर कर लेते हैं, वरना इट विल टेक टाइम। ये ओके, चलिए इसके बाद अब हम इसमें, इसके लिए हमने वेजिटेबल्स दिया हुआ है, कैरेट श्रेडेड जी, कैप्सिकम, कैबेज जी, स्वीट स्वीट कॉर्न या, और हम इसको मिक्स करेंगे चिली सॉस और मेयोनेज के साथ। ओके, तो उसके लिए आपको कोई सॉस, यू कैन यूज व्हिचएवर चिली सॉस यू लाइक, अगर चिली सॉस ना हो यू कैन इवन यूज इमली, इमली का पानी। ओके ओके, आपको मिक्स मैरिनेट करने के लिए यू नीड समथिंग, मिक्स करने के लिए सबको जमी सब चाहिए होंगे, इट डिपेंड्स ऑफ जो वेजिटेबल्स पसंद हो, यू कैन इवन पुट अनियंस, ओके, टोमेटोज, लेकिन सॉगी नहीं होना चाहिए। ये हाफ अ टिन हो जाएगा जी। ओके, इसमें जो है हम लोग मेयोनीज आपने कहा डालेंगे, चिली सॉस डालेंगे, इसमें तकरीबन टू ब्रेस्ट चिकन, टू ब्रेस्ट पीसेस होंगे, ओके, इट्स अप टू यू कि आपको कितना जो है वो। टेस्ट ना, कि अगर आपने ज़्यादा टेस्ट चाहिए आप जो है ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, और ज़्यादा खट्टा चाहिए तो एड इन मोर लेमन,
चिली सॉस ये आपकी आपने रेडीमेड ली हुई है? ये होममेड है, होममेड। ओके, चिली सॉस तो वैसे भी रेडीमेड भी ले सकते हैं और कोई भी या मैं खुद भी डिपेंड। होममेड रखती हूँ। हाँ इसका जो है वो बहुत अच्छा सा यू नो फ्लेवर है, सारे वेजिटेबल्स हैं और चिकन है और ये सब जो है हमें कोशिश करनी चाहिए कि माहे रमज़ान में हम चिकन के साथ या हेल्दी फूड लें, लेकिन चिकन के साथ वेजिटेबल्स भी उतना ही ज़्यादा ज़रूरी है। सॉल्ट भी ऐड करना चाहें तो हम लोग थोड़ा इसमें डालेंगे, ऑलमोस्ट क्वार्टर टीस्पून। अब इसी में चिकन श्रेड करके विल मिक्स इट। ओके, ये हमको ओवर टर्न तो नहीं करना ना, ऐसे ही रहेंगे ना नीचे। साथ साथ हम हमारा काउंटर टेबल भी जो है वो क्लीन कर लें। जी, हमारा ये जो है चिल्लो कबाब का ग्रेवी है वो भी हमारी रेडी हो चुकी है और साथ में ये चिकन भी हो चुकी है। इसकी फिलिंग का हमने वेजिटेबल को भी जो है वो मिक्स कर दिया है चिली सॉस के साथ और विनेगर के साथ, चिली सॉस और मेयोनीज और थोड़ा सा पिंच ऑफ सॉल्ट डाला है। इसके साथ अभी हम स्लो हीट पे इसको रहने दें। इसको ओके, जब तक हमारी चिकन बनती है जब तक हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, कहीं मत जाएगा। आने के बाद हम आपको बताएंगे किस तरीके से जो है वो इसको हम फिल चिलो कबाब किस तरह से बन कंप्लीट होगा और हमारा ये कोन हम किस तरह से इसको स्टफ करेंगे। कहीं मत जाएगा, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। أفكاري في أفق شعري تكتب في عين وثغر وكف المختار، شلت وصف منهم الله يشرفهم وأكرمهم لأنهم منهم فاضت الأنوار. عين الهتانة ترسم إنسانة تروي إحسانة وأنا بيها محتار، تبصم نور الله بالعصمة والله تضوي في طيبة بهيبة مثل الأقمار. خالقها أبدع الرحمن وبيها يفاخر القرآن، بخالقها أبدع الرحمن وبها يفاخر القرآن. محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله. الباسم ثغرة أنفاسه وعطرة تنبع من صدره بفكرة وترحل الأصنام، الباري الأنزل وجبريل الأوصل والثغر الرتل وأكمل دين الإسلام، قرآن ونار
ناطق مأمون وصادق للوحدة داعي واعي عن كل شر صام ينطق بالتقوى في شدة ورخوة ثاير في الغزوة وعطف يداوي الأيتام جماله ينطق يكلم قبل ما يحيي ويسلم جماله ينطق يكلم قبل ما يحيي ويسلم محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله تتلالى منه خيراته ومنه شفاها الجنة هاللي تذهل العيون منها كل اصبع بالعطف مرصع تروي كل ضامي وتعالج كل محزون شف موسى وفيضة من تطلع بيضة ويرميها عصاته ويضل حاير فرعون يا ريت انظرها وانهل من درها تمسح لي عيني وابصر انا المفتون वेलकम बैक टू के एन के जी. ब्रेक में जाने से पहले शफीना ने जो है वो कोन्स को रखे थे और जो है ये आपके आप ये लास्ट अपना ख़त्म कर लेते हैं वॉश कर लेते हैं. इन्होंने चिल्लू कबाब को जो है वो देखिए किस तरह से आपके पास कोई स्टिक होता है जो हम सीख कबाब की तरह ना हो तो हम लोग मिलकर यूज़ कर सकते जी जी बिल्कुल. तो इस तरीके से हम जो है सिर्फ हमारे बेकिंग ट्रे में जो है वो फॉइल डाल के और इसको जो है वो चिल्लो कबाब का शेप देकर और फिर इसको ओवन में रख देंगे. इसे हम कितनी डिग्री पर रखेंगे ओवन में? 200 डिग्रीज पर रखेंगे. और फॉर कितना टाइम? फॉर हाउ लॉन्ग? यू हैव टू कीप चेकिंग जब तक ये मीट हो जाए. ओके, नॉट टू लॉन्ग क्योंकि बहुत ज़्यादा रखेंगे तो ये ड्राई हो जाएगा. ड्राई हो जाएंगे, सही बात है. इसमें जो पानी छूटे वो फेंक नहीं देना है, वो हम लोग निकाल के ग्रेवी में डाल देंगे. ओके, तो इसका फ्लेवर जो है जी बिल्कुल. तो ओके फाइन, ये जो है वो शिफाना इसको ओवन में अच्छा डाल रही हैं 200 डिग्रीज पर. राइट, ये हमारा ओवन में चला गया है. और इसके अलावा ये आप देख सकते हैं ये हमने ओवन में अराउंड 15 मिनट्स लगे थे, लेकिन फिर भी आप देखें इसका जो कलर अच्छी तरीके से आ जाए. और ये अब रेडी है. अब इसकी अभी थोड़ा कूल हो जाए फिर हम लोग इसको कोन निकालते. वाओ, ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त सा, देखें आई होप ये कैमरा आपको दिखा रहा है. ये नेसेसरी नहीं है कि आप वो मेटल का कोन परचेज करें. जी जी जी, यू नो इसके अंदर जो है हम लोग फ्रेश क्रीम और शुगर भी डाल सकते हैं क्योंकि मीठा भी यूज़ कर सकते हैं. ये जब मैंने अपने बचपन में खाया हुआ है इसके अंदर जो है वो फ्रेश क्रीम और शुगर के साथ और इसमें आप कुछ ऐसा टिन फ्रूट डाल के चॉकलेट पुडिंग बना के वो भी फिल कर सकते हैं. एग्जैक्टली एग्जैक्टली बिल्कुल. तो ये बहुत ही अच्छा सा है और बिल्कुल नीचे से भी बिल्कुल पैक है ये, तो लीक होने का भी कुछ चांसेस नहीं है. ओके, ये जो हमने इसको मैरिनेट किया था वेजिटेबल को इसमें हमने मेयोनीज डाला था, चिली सॉस और पिंच ऑफ सॉल्ट. और ये हमने चिकन जो हमने फ्राई कर लिया के रखा था उसको हमने श्रेड कर लिया है. नाउ दिस चिकन वी आर गोइंग टू हम वेजिटेबल्स के साथ मिक्स कर देंगे. अब नेसेसरी नहीं कि हम लोग चिकन ही यूज करें, वी कैन यूज मीट आल्सो. ओके,
मीट को हम बॉईल करके और उसको श्रेक करके और इवन वी कैन यूज़, और ये भी ज़रूरी नहीं है कि हम इसे सिर्फ माह रमज़ान में यूज़ करें, हम इसे बच्चों के लंच बॉक्सेस में यूज़ कर सकते हैं, हाई टी में हम इसे सर्व कर सकते हैं। ये आप पे डिपेंड करते हैं कौन का साइज किस कैसा हो, छोटा बना सकते हैं, बड़ा बना सकते हैं। ओके ओके, और इसको जो है वो हम माह रमज़ान में एक इट्स ईजी टू यू नो सहानी में हम दे सकते हैं। ठीक है, अब हम इसको फिल करेंगे। इसमें वेजिटेबल ओनली वेजिटेबल भी उसमें जा सकते हैं, और आप पोटैटोज को करके डाल सकते हैं। गुड, ग्रेट, आप देख रहे हैं कितना ज़बरदस्त सा ये कोन हो चुका है। अच्छा, इसको मैं कंप्लीट करती हूँ। आपने जो है चिलो कबाब को, आपने कबाब को तो जो है वो ओवन में डाल दिया है, और आपने इसकी ग्रेवी भी हमने बना ली थी। अब आपने राइस में क्या किया है? अब हमने राइस को बॉईल किया है, जैसे हम लोग नॉर्मल बॉईल करते हैं। इसके लिए पिशोरी राइस अच्छा होता है। जी जी, नॉर्मल राइस बॉईल कर लिया, एंड आधा हमने राइस को फिर आधा आधा किया है। जी, एक राइस का हाफ फिल की एज वाइट, ओके, और दूसरे को हमने थोड़ा सा तेल डाला है, केसर डाला है, एंड दम पे रख दिया है। ओके, दिस इज डन। ओके, उसको केसर और उसके साथ जो है वो, और ये मैं मैरिनेट करती हूँ जब तक आपके कॉर्न्स को। ठीक है, जब तक आप हमें, हम आ जाते हैं हमारी थर्ड रेसिपी की तरफ। जी, इसमें जो है हमारी थर्ड रेसिपी कौन सी? हाँ, हमें चाहिए चॉकलेट केक, कोई भी हो, यू कैन मेक इट एट होम या यू कैन बाय फ्रॉम आउटसाइड आल्सो। चॉकलेट केक, चॉकलेट केक। अब इसको हमने चूरा कर दिया, वी हैव मैश्ड इट अप। सी, ओके, अब इसमें हम लोग डालेंगे ये सॉस में, इसके अंदर निकाल लेती हूँ ताकि आपको। केक का क्रम्स है, इसमें हम लोग डालेंगे चॉकलेट पेस्ट, कोई सा भी चॉकलेट यू कैन यूज। होममेड होम चॉकलेट होता है या कोई भी कुकिंग चॉकलेट है, यू कैन जस्ट मेल्ट इट। ये पूरा चॉकलेट केक का पूरा एक लोफ है। हमने पहले से बना के रखा हुआ है। अबाउट 2-3 टेबल स्पून ऑफ चॉकलेट पेस्ट या मेल्टेड चॉकलेट। अभी हम इसको मिक्स कर देंगे, एंड देन वी मेक बॉल्स आउट ऑफ इट। ये ऐसी चीज है कि कौन जैसे बच्चे जो है वो बहुत शौक से जो इसे कुछ नया दिखता है। जी जी, बिल्कुल, आइसक्रीम को। जी एग्जैक्टली, मुझे भी यही अभी तक आ रहा था कि आइसक्रीम को कौन जो है वो बच्चे इतना अट्रैक्ट होते हैं। तो इसमें जो है वो मुझे अच्छी तरह से याद है कि जब मैंने इसमें खाया हुआ है कि जैसे वो थिक कौन थिक क्रीम होती है, बिल्कुल थिक वाली, उसमें जो है वो उसको व्हिपिंग क्रीम या वो भी यूज़ कर सकते हैं, और इसके अलावा जो हम आइसिंग यूज़ करते हैं केक के ऊपर वो भी इसमें जो है वो हम लोग डाल सकते हैं कलर वाली करके, और फिर इसको हम केक डेकोरेट से बच्चों की पार्टीज में। एग्जैक्टली, या अब
हम कोई भी रेड चॉकलेट भी ले सकते हैं, इसके अलावा हम इसे गर्मी भी जो है वो हम लोग वनीला केक भी यूज़ कर सकते हैं, यूजुअली बच्चों को चॉकलेट पसंद होता है। जी बिल्कुल। ये आपको चाहिए अभी? हाँ, इसका बॉल, इस बॉल्स रखेंगे। ओके ओके, इसको मैं रख देती हूँ यहाँ नीचे। ओके, हम जो है वो जब तक आपका चॉकलेट के लिए आपको डबल बॉयल हम कर दें। हाँ, जी। ये चॉकलेट आपने कितनी ली है, मतलब इसका कोई आपको हमें कोई नहीं, इट डिपेंड्स। एग्जैक्टली तो नहीं चाहिए ना, इज दैट ओके? राइट, डबल बॉयलर में। गोइंग टू रिमूव, क्योंकि हमारे चिलो कबाब का जो है वो करी रेडी हो चुका है। राइस भी रेडी है और जो है ओवन में जो है वो कबाब्स भी चले गए हैं। और यहाँ पे हमने हाफ वाइट राइस रखे हैं, जो आपको शफाना बताएंगी कि हमें आगे किस तरह से उसको सर्व करना है। ओके, ये चले, मैं भी आपके साथ। गोइंग टू पुट सम ऑयल, तो वी डोंट नीड ऑयल, राइट? ये पता है, इसको देख के मुझे गुलाब जामुन याद आ रहे हैं ना, गुलाब जामुन हम बनाते हैं। ओके, वैसे इसको जो है सॉफ्ट करने के लिए अगर हमारे पास चॉकलेट नहीं है तो हम इसे बना सकते हैं। अब जो मुझे लगता है कि इसमें हम आइसिंग शुगर है और चॉकलेट है और थोड़ा सा हम इसमें बटर डाल दें और उसका हम लोग जो है वो दूसरे लोग वो भी डाल सकते हैं, कंडेंस मिल्क। ओके, क्योंकि स्टिकी होता है, इट फॉर्म्स अच्छी तरह से। जी, और इफ चॉकलेट ना डालना हो तो फॉर वनीला केक यू कैन आइसिंग यूज कर सकते हैं या कंडेंस मिल्क यूज कर सकते हैं। सही सही, इसके ऊपर तो फिर चॉकलेट हो जाएगी। अगर ये अनइवन होता भी है हाँ, तो उसके ऊपर चॉकलेट या और अनइवन होगा तो ये भी अच्छा दिखेगा। अच्छा, जी हम इसके ऊपर ये चॉकलेट बॉयलर में रख देती हूँ। कुकिंग चॉकलेट जो है वो इसकी कोई क्वांटिटी नहीं है, इसको आप हमें जितना ऊपर कोट करना होगा हम उसके लिए है ये, तो जितना यूज करेंगे करेंगे, बाकी जो बच जाएगा अगेन वी कैन। थोड़ा सा क्रीम डाल देंगे इसमें, क्रीम डाल दो, थोड़ा मेल्ट हो जाएगा। जी, इट बिकम अ बिट लाइटर। ठीक है ना, क्योंकि ये चॉकलेट फौरन ही पता है मेल्ट हो जाती है ना। और ये भी बहुत अच्छी बाइटिंग्स में, और ना इसको भी सॉर्ट ऑफ केक है लेकिन एक नए तरीके से हम इसको सर्व कर सकते हैं कि नॉर्मली हम स्क्वायर्स देते हैं। और साइज नेसेसरी नहीं है कि सब एक ही साइज के। वही, ये अच्छी बात है। This is a good thing. बच्चों को भी बिठा दें ये करने के लिए। Oh, exactly. Exactly. वो करके देंगे। जी, इसके बाद आप इसको कोट कैसे करेंगे ना? हाँ, ये पहले बॉल्स में डाल के इसको हम लोग चॉकलेट डाल के यस यस फ्रिज में डाल देंगे थोड़ी देर। एक लोफ में जो है वो इसकी क्वांटिटी भी अच्छी खासी है, मतलब आप अपने आपके घर में अगर कोई बड़ी पार्टी हो रही है या फिर कोई बड़ी इफ्तार है तो दिस इज़ एन आइडियल थिंग कि आप जो है उसे वो बाइटिंग साइज भी है और बहुत सारे इसमें पीसेस निकल आते हैं। जी, ओके, अब जो है वो
हमारे कोन्स रेडी हो चुके हैं और बस हम वेट कर रहे हैं हमारे चॉकलेट का जी। स्टिल है इसमें जी। तो मैं आपसे कह रही थी कि कुछ जो है वो हमें कुकिंग के साथ साथ जो है हमें कुछ रिलीजियस बातों पर भी हम आ जाएं कि हज़रत मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम कहते हैं कि जो 10 चीज़ें हैं वो जब वो अल्लाह ताला से मिलता है या जब मतलब ना तो उसमें जो है वो हेवन में एंटर होता है। तो ये 10 चीज़ें करने से जब वो अपने रब के पास जाता है तो अल्लाह ताला उसे अपने जन्नत में जगा देता है। उसमें यह है कि पहले सबसे पहले कॉन्फेस करना कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये दो चीज़ें हैं। तीसरा जो है वो हमें कुरान के बारे में समझना जानना। हमारी फोर्थ चीज़ है हमें नमाज रेगुलरली हम लोग नमाज अपना पढ़ें टाइम पर। ओके फिफ्थ जो है वो सदका देना। सिक्स्थ फास्टिंग इन रमज़ान और जो है वो ऑफ कोर्स रमज़ान का महीना है तो ये सारी चीज़ें जो है हम बहुत ज़्यादा अल्लाह से अपने रब से क्लोज हो जाते हैं। और नंबर सेवन है हज परफॉर्म करना। नंबर एट है काइंडनेस टू द लवर्स ऑफ अल्लाह सुभान व तआला और अल्लाह के जो मतलब डिटैचमेंट होना होता है अल्लाह के एनिमीज से जो हमारे जो मतलब काफिर हैं या हम उनसे थोड़ा सा अल्लाह के एनिमी से थोड़ा सा डिटैच्ड हो जाए। और इसके बाद अल्कोहलिक जो भी ड्रिंक होती है उससे हम ऑफ कोर्स हराम है लेकिन इन सब चीज़ों से जो भी दूर रहता है और जो ये सारे डीड्स जो हमें करने के वो जब हम करते हैं तो जब जब इंसान जो है वो अपने रब से जब मिलता है तो अल्लाह ताला उसे अपने जन्नत में परमिशन देता है कि वो उसके हेवन में एंटर हो जाए। तो ये 10 चीज़ें हैं ये हमें कोशिश करें कि हम इसे अपने लाइफ में जो है वो याद रखें चाहे वो माह रमज़ान हो या हमारे आम दिन हो। हम ज़रूर इन सब चीज़ों की तरफ अमल करें। हमें नहीं पता हमारा कौन सा एक्शन जो है वो हमारे अल्लाह को खुश कर दे और हमारी आखिरत सवर जाए। इसके साथ साथ मैं शफीना से कहूँगी कि वो इस वक्त जो है वो चिलो कबाब को जो है वो डेकोरेट कर रहे हैं। हाफ वाइट राइस है और इसके ऊपर ये आपने रेड जो है वो ये क्रैनबेरीज होती है जो ईरान में मिलती है। ओके इफ यू हैव इट यूज इट, नहीं है तो इट्स ओके। ओके वैसे हम प्लेन वाइट राइस प्लेन वाइट राइस है और इसमें जो है वो ज़ाफ़रान रखा हुआ है और साथ में ये और हम लोग ऊपर से थोड़ा सा बटर भी डाल सकते हैं। जी जी बिल्कुल बटर तो वो भी वहाँ पे भी छोटा सा क्यूब रखा होता है। ओके फाइन ये जो है इसमें जी ये ओके और टोमेटोज ग्रिल किया हुआ है जी। ये ग्रिल्ड हम ऐसे ही इसको कोई भी जो है स्टिक में डाल के और हम लोग कर सकते हैं इसको जी। वाओ ये बहुत अच्छी जो है वो उन लोगों के लिए है जो बहुत ज़्यादा स्पाइसी फूड नहीं खाते हैं तो ये इसको एक फुल मील है। ओके इसका ग्रेवी है राइट। इसकी ग्रेवी को हम अलग रखेंगे हाँ जी। और इसके अलावा हम चाहेंगे कि आप हमें चॉकलेट बॉल्स का भी आप हमें बताइएगा कि हम किस तरह से ये इन्होंने कुछ रेडी रखे थे ब्रेक में लेकिन ये कि हमने जो चॉकलेट जो हमने केक और साथ में चॉकलेट मिलाया था उसके हमने इसको बाइंड करके बॉल्स को उसको शेप दिया। उसके बाद हमने इसको 10 मिनट्स के लिए फ्रीज़र में रख दिया ताकि वो थोड़ा सा अपना शेप ले ले। उसके बाद जो है इन्होंने चॉकलेट जो है वो मेल्ट किया था क्रीम के साथ राइट जी। उसमें ये इस तरह से हाफ ऊपर टॉप पर लगा रहे हैं। इसके बाद शफीना खुद आपसे बात करेंगे। वी कैन कोट इट जैसे भी हम लोग चाहें जी। चॉकलेट वर्मिसल हो या कलरफुल वर्मिसल्स हो, नट्स हो, कोकोनट हो,
और हो चाहिए तो यू कैन इवन कोट इट ओनली इन क्या कहते हैं आइसिंग शुगर. ओके फाइन, तो आपके पास जो भी चीज़ें अवेलेबल हैं आप वो चीज़ यूज़ कर सकते हैं. ओके, तो अब हमारी सारी चीज़ें रेडी हो चुकी हैं. थैंक यू सो मच शफीना. और इसको जो है हम इसको हम इसमें डाल देते हैं. और हमारे कॉर्न्स कॉन्स ये जी जी ये हमारी इसको हम हमारी बहुत ज़बरदस्त सी रेसिपीज तीनों रेसिपीज रेडी हैं. थैंक यू सो मच शफीना, आपका बहुत बहुत थैंक यू. आपने हमारे व्यूवर्स को जो है वो इतनी अच्छी अच्छी डिफरेंट और माह रमज़ान की जो है वो रेसिपीज दिखाई, और ये सारी चीज़ें इतनी यूज़फुल हैं कि हम सब, और यूज़फुल के साथ इजी, इसमें बहुत इजी मेथड से बताया है समथिंग डिफरेंट, और आई होप आप लोगों को पसंद आएगा. और इसके साथ आप शफीना आप कुछ कहना चाहेंगी हमारे व्यूवर्स को, कुछ कोई ऐसा मैसेज या आपको कुछ ऐसा तो अभी तो कुछ दिमाग में नहीं आ रहा है. नो प्रॉब्लम. लेकिन यही कि हम लोग बच्चों को जितना अच्छा सिखाएंगे वही बड़े होके वही वो सीखेंगे. बिल्कुल बिल्कुल. जैसे रमजान का महीना है, इट्स बेटर कि हम लोग रात को सोने के वक्त बच्चों को सिखाएं कि वो वजू करके सोएं. बिल्कुल बिल्कुल. सूरा पढ़ के सोएं. जी दुआएं पढ़ें. जी, तो हम अभी से इनको ट्रेन करेंगे तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह आगे जाकर जो है वो हमारे इमाम जमाना के सोल्जर्स के लिए हमको अभी से तैयारी करनी है. और ऑफ कोर्स हमको इफ्तारी की भी तैयारी करनी है, जो हमारे सब कुछ रेडी हो चुका है. थैंक यू सो मच शफीना, थैंक यू सो मच. हम इस प्रोग्राम की तरफ से और आईबीएन की तरफ से हम आपको बहुत बहुत थैंक यू बोलते हैं. और व्यूवर्स आप अपने व्यूज़ जो है वो आईबीएन के ऑफिस में जो है वो आप उसको वेबसाइट है उनकी वहाँ पर आप दे सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं. और नेक्स्ट वीक तक के लिए इजाज़त दीजिए शफीना को, मुझे और हमारे कैमरामैन को. अगले हफ्ते नेक्स्ट वीक हम इसी टाइम पर इसी प्रोग्राम में फिर से नई रेसिपीज़ के साथ आपके सामने हाजिर होंगे. अपनी दुआओं में हमें ज़रूर याद रखिएगा. अल्लाह हाफिज़. أفكاري في أفق شعري تكتب في عين وثغر وكف المختار شلت وصف منهم الله يشرفهم وأكرمهم لأنهم منهم فاضح الأنوار عين الهتانة ترسم إنسانة تروي إحسانة وأنا بيها محتار تبصم نور الله بالعصمة والله تضوي في طيبة بهيبة مثل الأقمار خالقها أبدع الرحمن وبيها يفاخر القرآن بخالقها أبدع الرحمن وبها يفاخر القرآن محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا رسول الله محمد يا الباسم ثغرة أنفاسه وعطرة تنبع من صدره بفكرة وترحل الأصنام الباري الأنزل وجبريل الأوصل والثغر اللي رتل وكمل دين الإسلام قرآن وناطق مأمون وصادق للوحدة داعي واعي عن كل شر صام ينطق بالتقوى في شدة ورخوة ساير في الغزوة وعطف يداوي الأيتام
جماله ينطق يكلم قبل ما يحيي ويسلم جماله ينطق يكلم قبل ما يحيي ويسلم محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله تتلالى منه خيراته ومنه شفاها الجنة هاللي تذهل العيون منها كل أصبع بالعطف مرصع تروي كل ضامي وتعالج كل محزون شف موسى وفيضة من تطلع بيضة يرميها عصاته ويظل حاير فرعون يا ريت انظرها وانهل من درها تمسح لي عيني وابصر انا المفتون